बैकयार्ड मुर्गी पालन का एक ऐसा सिस्टम है जिसमें मुर्गियों को घर के आंगन में, घर के पिछवाड़े पड़ी ज़मीनों में या फिर आप छत पर बड़ी आसानी से पाल सकते हैं। इस मुर्गी पालन में मुर्गियों की देसी प्रजातियों का चयन कर किसान आसानी से अपनी आय बढ़ा सकते हैं। देसी मुर्गी आहार के रूप में हरे चारे और घर की बची हुई फल, सब्जियों के छिलके, अनाज, खरपतवार और कीड़े मकोड़े वगैरह खाकर अपना जीवन यापन कर लेती हैं, जिससे किसानों को उनके आहार को अलग से खरीदने की ज़रूरत नहीं होती है।